पानी तो नहीं बड़ेगा कार स्कूटर की स्कूटर की कितने पानी हम लेंदा ना मेरे को जल्दी है भी वीडियो चलो ना एडिट कर लेंगे। रोड के दरमियान ये वनी के तारर का बॉयल का कॉलेज है। इसकी कंडीशन आपके सामने ये देख लो, दीवारें गिरी हुई हैं। पानी का बहाव अगर दिखा सकें तो देखो, पानी अभी कम होने वाला कोई चांस नहीं है, पानी काफ़ी ज़्यादा आ रहा है। रात की ऐसे पानी आ रहा है। हम भी सारी रात अपने पोल्ट्री फार्म पे थे, सारी रात की मेहनत के बाद अब हम जाके कुछ देर आराम करेंगे, लेकिन बता रहे हैं कि उस थोड़ा सा आगे जाएंगे जब हम वनी के तारड़ के करीब तो उधर पानी का बहाव बहुत तेज़ है। पानी भैया इस टाइम मैं कॉलेज कोल जे कॉलेज जे अपना ठीक है वो पर शैलर जे ते सदूलापुर वाली साइड जे तोड़ तक जे पागोगी जे रोड के उत्ते ते दूजा शैलर जे ते मैं जा रहा पानी की सिचुएशन है स्पीड है पानी की अगे क्वार्टर वाला एरिया सारा इधर है कॉलेज वेंदे पर सिचुएशन है। वीडियो बना रहे हैं भाजी मैं कौन बनी क्या नेड़े आ गए।
डेरा ही हम भाई के ओम भाई दा